السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل يقول أنا الله لا إله إلا أنا مالك الملك ملك الملوك قلوب الملوك بيدي وإن العباد إذا أطاعوني حولت قلوب ملوكهم عليهم بالرحمة والرأفة وَإِنَّ الْعِبَادَ إِذَا عَصَوْنِي حَوَّلْتُ قُلُوبَ مُلُوكِهِمْ عَلَيْهِمْ بِالسَّخْطَةِ وَالنِّقْمَةِ فَسَامُوهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ فَلَا تَشْغَلُوا أَنفُسَكُمْ بِالدُّعَاءِ عَلَيْهِمْ وَاشْغَلُوا أَنفُسَكُمْ بِالذِّكْرِ وَالتَّذَرُّعِ أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم آج کے اس سبھا کے سبھاپتی صاحب اپستھت علماء کرام نوجوبک ساتھیوں بھائیوں بزرگوں دوستوں میرا بیان आप लोगों के भाषा में नहीं होगा, थोड़ा हिंदी और थोड़ा आप लोगों का भाषा मिला के मैं दो तीन बात आप लोगों को बतलाऊंगा। बयान आरंभ करने से पहले पराय सिलहटी इलाका ये जे बरातबेली बा होजाई इलाका ये जो वाज का सिस्टम है 10 बजे से लेकर आगामी कल के 10 बजे फर्जम तो पूरा 24 घंटे का वाज। मेरे भाइयों अब इस सिस्टम को चेंज करो, नहीं चेंज करोगे अल्लाह मेरी बात कबूल न करे गवर्नमेंट की तरफ से वाज पर भी पाबंदी लग जाएगी। मेरी बात समझ में आई? ये जे 24 घंटा वाज अल्लाह के वास्ते ये सिस्टम बंद करो का 3 घंटा 4 घंटा बहुत बेसी और अमरा जो दी बंदो खोरी ना ते उफरे तक ही बंदो खोरानी हुई दो बादे 2 घंटा वाज करा मुश्किल। नंबर एक, नंबर दो, वाज कीजिए कराइए किंतु 3 से 4 घंटा बेशी से बेशी
এখন মানুষের কাছে সব কিছু হয়েছে, কিন্তু সবটাকে বড় অভাব টাইম আর সময়ের অভাব। আপ কিসিকে পাশ যাওগে 150 আপকো দে দেগা, এক ঘন্টা আপকে ঘর মে বাড়ি মে আকর টাইম দেগা, সময় নাই, টাইম নেই হ্যায়। ওয়াজ কা জো সিস্টেম হ্যায় ও ইয়ে হোনা চাহিয়ে কে মগরিব নামাজ কে বাদ না হইলে এশার পরে, এশার নামাজ কা বিলকুল অব্বল টাইম হইতো, আর বাদ মে 3-4 ঘন্টা ওয়াজ হোগা। দুইজন বা তিনজন বক্তা, বক্তা কো যদি 1 ঘন্টা আপ টাইম দেতে হ্যায় তো মৌলানা সে কহিয়ে কে হুজুর আপ আপনে টপিক পর, আপনে নিজ টপিকের উপরে 40 মিনিট ওয়াজ করবেন, আর 20 মিনিট আমরার কিছু প্রশ্ন থাকবো, আমরা প্রশ্ন করমু, আল্লাহর ওয়াস্তে আপনি প্রশ্নের উত্তর দিবা। বহুত নওজুবক এসে হ্যায় যো নামাজ কা কুছ মসলা পুছনা চাহতা হ্যায় লেকিন উসকো সুযোগ নহি মিলতা হ্যায়। বিজনেস করতে সে বিজনেসের কোই একটা মসলা ও পুছনা চাহতা হ্যায় এ সুযোগ পাই না। ওয়াজ কে সভা মে আপনা টাইম নিকাল কর, আপনা কাম আগে পিছে করকে ও সভা মে আতা হ্যায়। নওজুবক কো ইসি তরহ সে মুরব্বি কো টাইম মিলনা চাহিয়ে কে আমার দিলের ভিতরে যদি কোনো প্রশ্ন আসে তে আমি প্রশ্নটা পেশ করমু, আর আমি একটা সহি উত্তর পাইমু। ইয়ে সিস্টেম শুরু কিজিয়ে, ইনশাআল্লাহ ওয়াজ কা লাভ হোগা। না হইলে আজকে অন ওয়াজ 24 ঘন্টার ওয়াজ, আবার কালকে 1 কিলোমিটার না একটা মসজিদ আছে অন 24 ঘন্টার ওয়াজ, আবার করো আর এক জায়গায় ওয়াজ, তো আদমি কিতনা ওয়াজ মে যায়গা, কিতনা ওয়াজ শুনেগা, আপনা কাম আর নিজ ডিউটি কিতনা ছাড়েগা, কিতনা ছোড়েগা। ইসলিয়ে মেরে ভাইও ইস পর চিন্তা করো, সোচো, এক টাইম থা ইস দেশ মে কোনো পাবন্দি না, আমরা জেলা ফার্সি ওলা ফার্সি, কিন্তু এখন সিস্টেম হিসাবে চলতে লাগবো, সিস্টেম হিসাবে যদি চলে না তে আল্লাহ মাফ করে, হো সকতা হ্যায় কে সারা সিস্টেম হি চেঞ্জ হো যায়। আমি কোরআনি করিম তাকি 2টা আয়াত আর 1টা হাদিস শরীফ পাঠ করছি। আমরা যে ওয়াজও আই, আমরা মুসলমান, আল্লাহ আল্লাহ রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আর মরার পরে আবার জিন্দা করা হইব, জীবিত করা হইব, এ কয়েক একটা ফোতার উপরে আমরা ইমান রাখি, আর আমরা মজহব হিসাবে মুসলমান, ইসলাম মজহবকে আমরা পালন করি, কিন্তু একটা মুসলমানের ভিতরে খাস করিয়া কো একটা জিনিস হইতে লাগে, কিতা কিতা জিনিস মুসলমানের ভিতরে হইতে লাগে, সহি হিসাব মে মুসলমান কিসকো কাহা যায়গা। কোরআনে করিমের এই 2টা আয়াতের ভিতরে আল্লাহ তাআলা নে মুসলমানো কা পরিচয় করায়া, আর ইয়ে বতলায়া কে সহি মানে মে 100% মুসলমান, হাসা হিসাবে যদি মুসলমান আসে তে উনারা মুসলমান যার ভিতরে এ কোয় একটা জিনিস পাওয়া যায়। এ যে 2টা আয়াত সূরা আনফাল তাকি আমি পাঠ করছি, 2টা আয়াতের ভিতরে আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত 5টা জিনিস বয়ান করছেন। ইন্নামাল মুমিনুন ইদা যুকিরাল্লাহু ওয়াজিলাত কুলুবুহুম, সহি মানে মে মুসলমান ওহি হ্যায়, উসি আদমি কো মুসলমান কাহা যায়গা, ইসলাম ধর্ম কো পালন করনে ওয়ালা ও আদমি হ্যায় জিসকে অন্দর যার ভিতরে 1 নম্বর জিনিস, 1 নম্বর আলামত ইয়ে হোনা চাহিয়ে
कि इदा दुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम, जब अल्लाह का नाम लिया जाए, अल्लाह को याद किया जाए, अल्लाह का जिक्र किया जाए, तो उसका दिल उनार दिलेर भित्रे अल्लाह एक ता खौफ, एक ता डर और एक ता भय पैदा हुई। अल्लाह को याद किया जा रहा है, अल्लाह का जिक्र किया जा रहा है, दिलेर भित्रे असर उइते लगे। अगर हम अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह खुता बुला बयान खोरा और अल्लाह कुरान तकी आयते करीमर माने मतलब बयान करा और अमरा दिलेर भित्रे जदि असर करे ना ते बुझा गेलो अमरा सही माने में मुसलमान ना। मुसलमान वही होगा जो अल्लाह की बात को, अल्लाह के नाम को सुनकर उसके दिल में असर पड़े, दिलेर भित्रे खौफ, डर और भय पैदा हो जाए। ये जो अल्लाह का नाम है, अल्लाह के नाम लेने का मतलब किया है, अल्लाह जिकिरेर मतलब किता, अल्लाह जिकिरेर मतलब खाली बारो तस्बी ना, बल्कि कुरान अल्लाह कलाम, कुरान जुदी पाठ पूरा हो, कुराने करीमेर माने मतलब तफसीर बयान करा हो, ये भी अल्लाह का जिक्र है, ये भी अल्लाह को याद करना है। किसी मजलिस में मसाला हदीसेर मसला जुदी बयान करा हो, शरीयतेर मसाइल गुला जुदी बयान करा हो, ये भी अल्लाह का जिक्र है, ये भी अल्लाह को याद करना है। आज के जोहर और पोर तकी अमी ए जगह तकी वाज हुनते सी, माशा अल्लाह कोई एक जन उलमाए किराम उनो आया वाज पोर सुन, आर ए वाज गुला हुनर पोरे अमरा दिलेर उपरे जोदी असर पोरे ना, ते बुझा गेलो कि अमरा सही माने में मुसलमान नहीं है। वाज होगा, नसीहत होगी, उलमा आएंगे कुरान और हदीस से इस्लाम की बात को बयान करेंगे, किंतु वाजिर आगे मस्जिदों जोदी दोस्तों नमाजी असला और वाज हुनर पोरे ओई दोस्तों नमाजी, बुझा गेलो अमरा 100% मुसलमान नाय। नमाजिर खुता बयान कोरा इसे, दान खैरात सदकर खुता बयान कोरा इसे, फालतू काज करते लागे ना एक होता बयान करा इसे। अमार आगे मगरिबेर पोरे एशार आगे हजरत मौलाना महबूब साहब दामत बरका तो हूँ बहुत सुंदर होता गुला बयान कर सुन, नौजुबकेर इस्लामीर बित्रे की अहमियत आसे, एक नौजवान को कैसा रहना चाहिए, उसका फिक्र सोचने का, चिंता करने का सिस्टम क्या होना चाहिए, अल्लाह ने दुनिया में हमको क्यों भेजा है। एक न एक दिन तो अमरा ओ दुनिया तक ही मुरिया जैमो गया, मरने से पहले हमको कैसे रहना है, एक नौजुबक की कुरान और हदीस में क्या फजीलत है, इन बातों को बयान किया गया, हमने और आपने सुन लिया। हुनर पूरे यदि नौजुबक के जिंदगी में चेंजिंग ना आए, परिवर्तन ना आए, तो इसका मतलब यह है कि वो 100% मुसलमान नहीं है। अगर 100% मुसलमान होता तो कुरान हदीस की बात को सुनकर निजर बितरे ये पाप गुला बुराई गुला असे, ए पाप और बुराई के अमरा शेष कुरा चिंता करता। अगर वो चिंता कर रहा है तो अल्हम्दुलिल्लाह वो मुसलमान है, उसके दिल में उनार दिलेर भित्रे ईमान आसे, और जार दिलेर भित्रे ईमान थाके मोरार पोरे उनी सीधा अल्लाह उनके ऊपर रहम करेगा, माया करेगा और वो सीधा जन्नत में जाएगा। इदा दुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम, किंतु अमार भाइयों आजकल पराय जब जिक्र का नाम लिया जाता है
कि उमुक मानुष जिकिर करे, उमुक मानुष जिकिर करे ना, उमुक अल्लाह वाला तैन बेसी बेसी जिकिर करता। जब जिकिर का नाम लिया जाता है तो दिल में यही ख्याल आता है कि जिकिरेर मतलब ओइलो कि कोनो बुजुर्गेर खासी गिया अमरा बैत ओइतम और बैत ओवर कोरे बारे तस्बीह करतम, बारे तस्बीह करतम। बिल्कुल ये सिस्टम होना चाहिए। इस सिस्टम का जे गांवेर भीतरे आसे, जे समाजेर भीतरे आसे, जे बाड़ीर भीतरे आसे, इंशाअल्लाह इस समस्त जगहर भीतरे अल्लाह तरफ तक ही रहमत आएगो, अल्लाह की तरफ से रहमत आएगी, कारोबार में बरकत होगी और दुश्मन से हिफाजत होगी, दुश्मन से हिफाजत होगी। हजरत बासकंदी रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना अब्दुल जलील चौधरी साहब रहमतुल्लाह अलैह, बा हजरत मौलाना गोविंद पुरी साहब रहमतुल्लाह अलैह, अपनार इलाकार बड़ो बड़ो बुजुर्ग, बड़ो बड़ो उलमाए दीन असला, जब वो लोग जीवित थे जगह जगह में जाकर मुरीद किया और जिक्र का माहौल पैदा किया, जिक्र का हलका लगाया और बारी बारी से बारे तस्बीह की आवाज आती थी, तन तन दुनिया तक ही ये सुन गया। एखन ओसी किता के मौलाना सारफा से गिया बैत होता, उमुक मौलाना साहब उनार भीतरे तो दुनियादारी आसे, वो मौलाना साहब वो तो डेली इनोवा गाड़ी से चलता है, उमुक मुहद्दिस साहब तैन तो मदरसर पैसा बेमानी कुरिया और दिन ब दिन वो प्रॉपर्टी ले रहा है, बाड़ी बना रहा है, माटी ले रहा है, किसके हाथ पर जाकर बैत होगा। मेरे भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों, एक जन बड़ो बुजुर्ग असला पीर जुल्फकार साहब दामत बरकातुहुम ए जमानार, बहुत बड़ो बुजुर्ग, तैन निजर किताबेर भीतरे एक घटना लिखसुन। एक जन बड़ो बुजुर्ग असला खाजा उबैदुल्ला अहरार रहमतुल्ला अलैह, बड़ो उच्च दर्जार बुजुर्ग, और उनार मजलिसो ओई जमानार मंत्री मिनिस्टर राजा महाराजा उनके पास आते थे और उनसे फैज हासिल करते थे, बैत होते थे, जिक्र करते थे, जिक्र सीखते थे। ओई जमाना तैन एक बड़ो दामी होता अमर यादपुर से अचानक अमरा जानी पराय उलमाए किराम बयान करोन के जुम्मार दिन एक टाइम आसे जे टाइमेर भीतरे मुसलमान मानुष कोनो दुआ जदि करे तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल करता है। इन्ना फिल जुमाति लसाअ ला युवाफिकुहा अब्दु मुमिन यसअलुल्लाह फीहा खैरा इल्ला आताहु इया। अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुसन कि जुम्मा के दिन एक टाइम ऐसा है कि यदि कोनो मुसलमान खैर और भलाई संपर्क को दुआ करे अल्लाह उसकी दुआ को 100% कबूल करता है। ख्वाजा उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह अलैह तैन खोइला एक जन तैन को एक जन बंधु आसला तो उन्होंने पूछा कि तुमरा तो अमार बंधु तुमरा खो, अल्लाह जुदी हमको बता दे कि आज के जुम्मार दिन और आज जुम्मा के दिन उमुक टाइम में तुम जो दुआ करेगा हम उस दुआ को कबूल करेंगे, अल्लाह जो दी निर्दिष्ट करे ते तुमरा की दुआ करता, तुम लोग क्या दुआ करोगे। तो किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। ख्वाजा उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह अलैह बड़ो उच्च दर्जार बुजुर्ग तैन खुसन कि जो दी हमको ये मालूम हो जाए कि आज के जुम्मर दिन और उमुक टाइम में दुआ मांगने से अल्लाह दुआ कबूल करेगा, हमको यदि ये बात मालूम हो जाए तो अमी दुआ फरमू कि ए अल्लाह सोहबते सालिहीन हमको अता फरमा, नेक बुजुर्ग मानुष अल्लाह आपके जो वली है बड़े बड़े जो बुजुर्ग है, ऐ अल्लाह हमको उनकी सोहबत में जाकर बैठने की, उनसे मुरीद होने की और उनसे फायदा उठाने की हमको तौफीक दान फरमा।
আমি ওই দোয়া করি। বুঝা গেল কে অত বড় বুজুর্গ, কিন্তু ও ভি ইয়ে চাহতে থে কে এ দুনিয়া ওই জমানত যারা বুজুর্গ আসন আমি তান খাসে যাইমু তাইন মজলিসো গিয়া বইমু আর উনকে হাত পর হাত রাখকর বায়াত হো জায়েগা আর আপনি আখিরত কো সহি করনে কি নিজর দিলের ভিতরে যে বিতরের বিমারি আসে কিনা বোগস হাসাদ তকব্বুর এ বিমারি গুলা আমরা শেষ করমু আর বুজুর্গ কি সোহবত মে রাখকর আপনি জিন্দগি কো পাক আর পবিত্র বানায়েগা। ये उस बुजुर्ग की चिंता तान संपर्क के घटना अमी हुनैतम ओई जमानत एक जन बहुत बड़ा आली मासला मुल्ला जामी रहमतुल्ला आले। मुल्ला जामी रहमतुल्ला आले के दिल में ख्याल आया के अमार जमानर सब तक ही बड़ो बुजुर्ग खाजा उबैदुल्ला अहरार रहमतुल्ला आले अमी उनार फसे जाइमू और उनके हाथ पर हाथ रखकर बैत करेगा और बैत होकर वहां से कुछ जिक्र का सबक लेकर और अपना जीवन को अच्छा करने का चिंता और फिक्र लेकर मैं बारी आऊंगा। तंगे सुन अमी खास कुरिया कोइलम के उन्हीं एक जन बहुत बड़ो आलिम आलिम शब्दों खबर हमारे एक उद्देश्य आसे উদ্দেশ্য হইল এই যে আজকালকার জমানা প্রায় জায়গায় দেখা যায় কে খানকা জব হতা হ্যাপি মসজিদ মে খানকা হো হাতিগাঁও গুয়াহাটি মে খানকা হো গোবিন্দপুর মে বদরপুর মে কই ভি খানকা হো প্রায় খানকা মে জানে বালে প্রায় আম মানুষ হতে হ্যাঁ আলিম ওলামা খানকা মে নহি জাতে হ্যাঁ উক্ত হইল আমরার বড় ভুল। ये हमारी बड़ी गलती है कि आलिम ओलामा ये समझते हैं जे रकम अमी एकटा उदाहरण दिया कोनो अमी नेगेटिव अपनारा बुझबेन ना अमी जदि मौलाना यहिया साहेबेर खानका जदि जाय ते आमार दिलेर भितरे एकटा ख्याल आइतो मौलाना यहिया साहेब किता तैन तो कोनो बड़ो आलिम नाय तैन बुजुर्ग होइते पारुन तैन तैन तक ही तो अमी बड़ो आलिम अमी उनार कासे किता लगी जाइतम। ये जो एक तकब्बुर गुरूर उलमा के अंदर पैदा हो गया आलिम लोगों को सोहबते औलिया बुजुर्गों की सोहबत से आहिस्ते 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 दूर कर दिया। हजरत उलमा इकराम अपना खराब पैमाना याद रखिए कि बुजुर्ग जो होगा कोई जरूरी नहीं कि वो इलिम में भी बहुत ऊंचा होगा इलिमेर भितरे उन्हीं बड़ो उच्च होइबो कोनो जरूरी ना। हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह हजरत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह निजोर जमानार सब तक ही बड़ो बड़ो आलिम असला किंतु उनारा मुरीद ओइसन खर खसे हाजी इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह हाजी इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह कोनो आलिम असला ना कोनो आलिम असला ना उनके पास जाकर बैत हुए और उनसे सबक लिया और मेहनत किया अल्लाह ताला ने बुजुर्गी के लाइन में इन लोगों को भी ऊंचे मकाम पर पहुंचाया। तो मुल्ला जामी रहमतुल्लाह अलैह एक जन बड़ो आलिम असला उनके दिल में ख्याल आया कि ख्वाजा उबैदुल्ला अहरार रहमतुल्लाह अलैह ए जमानर बहुत बड़ो वली चलो उसके पास जाकर हम बैत हो जाएगा मुरीद होगा और उससे कुछ फायदा हासिल करेगा। तैन गे सुन उनार बारीर सामने गिया बाहरे तक ही देख सुन के उनार बारीर भितरे बड़ो दामी दामी चेयर आसे दामी दामी टेबुल आसे दामी दामी बर्तन गुला आसे दामी दामी कारपेट उनो आसे खूब सुंदर रूम खूब बेहतरीन डेकोरेशन करा आसे। তো মুল্লা জামি রহমতুল্লাহ আলাইহ কইলা না মর্দ আস্ত কে দুনিয়ারা দোস্ত দারত ফারসির একটা জুমলা আছে না মর্দ আস্ত কে দুনিয়ারা দোস্ত দারত আরে আমি তো ভাবছি কে উনি বড় বুজুর্গ সোচ কর বড়া বুজুর্গ সমঝ কর উনকে পাস মে আয়া কিন্তু ইয়ে আদমি কৈসে বড়া বুজুর্গ হো সকতা হ্যায়
उसके घर में इतना दामी दामी चेयर है, उनार शरीर उपरे ओ तो दामी दामी काफोड़ आसे, उनार बाड़ीर भितरे ओ तो दामी दामी कारपेट, ओ तो सुंदर डेकोरेशन आसे, जार बाड़ी ओ तो दामी, जार बाड़ी ओ तो सुंदर, जार बाड़ीर जिनिस गुला ओ तो दामी। ए मानुषटा कोनो दिन अल्लाहर वली होते पारतो ना। ये मुल्ला जामी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तरफ से एक नतीजा और रिजल्ट निकाला और वो मुरीद नहीं हुआ, वापस चला गया। तन क्रिया किसने तैन खाजा उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह अलैह तो बिल्कुल 100% अल्लाह वली आसला। अल्लाह ने उनको कश्फ कर दिया, उनार दिलेर भीतरे कश्फ होई से और उन्होंने समझ लिया कि मुल्ला जामी रहमतुल्लाह अलैह मुरीद होने के लिए आया था, लौट कर चला गया। तन किच्छु खोई लाना। मुल्ला जामी रहमतुल्लाह अलैह जाते जाते हैरानी लग से एक मस्जिदों गया घुमाई सुन, मस्जिदों गया रेस्क लो सुन। जब वो सो गए तो ख्वाब में सपनर बितरे तैन देख सुन के तैन मारा गया सुन, और पूरा दुनियार मानुष मारा गेसन, कयामत कायम होइसे, और मैदाने महशरेर भितरे समस्त मानुष जमा, सबका हिसाब हो रहा है, तुम्हार नामे आमालेर भितरे कतटुक नेकी आसे कतटुक पाप आसे हिसाब हो रहा है। मुल्ला जामी रहमतुल्लाह अलैह देख सुन के उनार सामने पराय 100-200 मानुष और सब लोग कह रहा है, ओ मुल्ला जामी तुमी बड़ो आलिम आसला किंतु तुमी तो अमार ताकी ऋण लोइसो, और ऋण ता तुमी अमारे फिराइया दिसुन ना, तो हमारा ऋण तुम हमको देओ, हमारा हक तुम्हारे ऊपर है, अमार हक जदि अदा करो ना तो उन ताकी आगे तुमी जैते पर बना। मुल्ला जामी रहमतुल्ला अलैह उनो तो देवर माल ना दौलत ना, आप लोगों ने सुना है कि लोगों का हक मार कर जो जाएगा तो कयामत के दिन में उसके नामे आमाल में जो नेकी होगा वो नेकी उस आदमी को मिल जाएगा। तो मुल्ला जामी रहमतुल्लाह अलैह ने अपना हक चुकाने के लिए, ऋण अदा करने के लिए निजर नामे आमालेर भितरे जे नेकी गुला असिल वो नेकी देना आरंभ किया। नेकी देते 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 नेकी शेष, नामे आमालेर भितरे कोनो नेकी नाय, एखन तो हैरान परेशान, या अल्लाह अमार नामे आमालेर भितरे एक तो नेकी ना, खाली पाप रोइसे, नेकीर तो कोनो नाम रोइसे ना, एखन आमी जन्नतो किला जाइब, परेशान परेशान खूब बेसी हैरान परेशान। ओय समय तैन देख सुन के खाजा उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह अलैह, ए जे अल्लाहर वली बड़ो बुजुर्ग, तैन एकटा घोड़ार उपरे बोइया और ओय साइडे आइते सुन, वो उधर आ रहे हैं और उनके साथ में 1,000, 2,000, 4,000 उनार मुरीद उनके साथ में सब मिलकर आ रहे हैं। खाजा उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह अलैह ने मुल्ला जामी को देखा के बड़ो परेशान बड़ो परेशान, प्रश्नो करसन के ओ मुल्ला जामी किता लगी तुमी हो तो बेसी परेशान। तैन कोइला के हुजूर अमार नामे आमालेर भितरे जतटुक नेकी आसिल हुकूकुल इबाद अदा करते करते ऋण अदा करते करते अमार नामे आमालेर समस्त नेकी शेष हो गेछे, ऋणटा शेष होइसे ना, पूरा ऋण अदा करतम पारसी ना, और अमार नामे आमालटा नेकी ताकी खाली हो गेछे, एखन आमी किता करतम। खाजा उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह अलैह ने कहा तैन कोइला के देखो अपने मुरीद से कहा कि अमार जे नामे आमाला से अमार नामे आमालेर भितरे तो लाखों लाख कूटी कूटी नेकी आसे, ओई नेकी ताकि थोड़ा नेकी मुल्ला जामी को दे दो, मुल्ला जामी रे दिलाओ। ये ख्वाब देखा, ख्वाब देखने के बाद में घूम खत्म, नींद शेष हुई से, घूम शेष हुई से। तैन बुझी ली सुन के मुल्ला जामी रहमतुल्लाह अलैह बुसुन के खाजा उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह अलैह हसा हिसाबे उनी अल्लाहर वली, आर उनार खासे अमी जोदी जाए ते अमार लाभ होइबो, अमार जिंदगी टा भालो होइबो, अमार दिलेर भितरे जतटुक बीमारी गुला आसे ए बीमारी टा शेष होइबो।
तो मुल्ला जामी रहमतुल्ला अलैह अबार बदर दिन तैन ख्वाजा उबैदुल्ला अहरार के पास गए और जाकर कहा कि हुजूर हमको आप अपना मुरीद बना लो, हमारे अपने मुरीद खोली लोग का। तैन खोइला के अरे तुम्ही तो गोतो कल के ऐसो, तुम्ही तो गोतो कल के ऐसला और उन तक की फिरिया गेसो किता लगी गेसुन गया और आज के आबार ऐसुन किता लगी। मुल्ला जामी तो सुनकर बिल्कुल होश उड़ गया कि अभी तो कोई सी ना, मैंने तो किसी आदमी को नहीं बताया, ख्वाजा साहब को कैसे पता चला कि अभी गोतो कल के ऐसलम। ए हुनर लोगे लोगे आर अकीदत विश्वास का आर बेसि से तन खोला के हुजूर ओला ओला घटना हुई से अमी आइया अपनार बारी जिनिस गुला देखिया अमी ओ विश्वासी होई गेसी, अमार दिलेर भितरे ख्याल आइलो के मानुष का अल्लाहर वली ना हुद्दा भोंगी जे रकम भांडो पीर गुला आए ओई रकम अपने। तन खोला के भाई देखो ए जे अमार बारीर भितरे जिनिस गुला तुमी देखते सो दामी दामी जिनिस गुला देखते सो ए जिनिस्टा अमार लगी ना आए। अगर दारत बराए दोस्त दारत, कल के एक जुमला था ना खुशला, हाँ न मर्द आस्त के दुनियारा दोस्त दारत, ए मानुष्टा कोनो दिन अल्लाह वली होते पर तो ना। जो आदमी दुनिया से मोहब्बत करता है, दुनिया का दामी जिनिस दामी दामी जिनिस अपने बारी में रखता है, वो आदमी कोनो दिन अल्लाह का दोस्त और वली होते पर तो ना। एक उतार जवाब दिला कि अगर दारद बराए दोस्त दारद अमार बारीर भितरे जे ए दामी जिनिस गुला आसे, बारीर भितरे जे कीमती और कोस्टली जिनिस गुला आसे अमार जुन्ने नाय, बल्कि अमार बारी मंत्री मिनिस्टर आए, हमारे घर में बादशाह राजा महाराजा आते हैं, बादशाह के लड़के आते हैं, अब अगर एक बड़ा आदमी मेरे बारी में कोई मंत्री मिनिस्टर आएगा तो मैं उसको माटी के ऊपर कैसे बैठाऊंगा। उन लोगों के कारण से हमने दामी चेयर रखा है, दामी कारपेट रखा है, ताकि वो लोग भी आएगा बैठेगा और उसको भी इज्जत मिलेगी और वो भी यहाँ से कुछ हासिल करके जाएगा। अमार भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों ओ जो ओतो बड़ो घटना आमी हुनाइलाम मात्र एकटा उद्देश्य कि किसी बुजुर्ग के हालत को देखकर जाहिरी हालत को देखकर अमरा जे एकटा नतीजा बाहर करी कि उनी ओ तो दामी दामी कापड़ पिंदे, ओ तो दामी दामी गाड़ी आसे, इतना कीमती कीमती उसके घर में टाइल्स लगा हुआ है, एक की रकम अल्लाह वली हो तो खबरदार खबरदार कोनो दिन अमरा दिलेर भितरे ए ख्याल ता है तो ना। उसका दिल क्या है, अंदर में क्या है, वो जानता है अल्लाह जानता है, वो जानता है अल्लाह जानता है। अमरा इस्तिखारा करतम कि अल्लाह को एकटा अमार इलाकात बुजुर्ग आसे अमी हर खासे गेले अमार लाभ होइबो, एकटा इस्तिखारा करतम तीन दिन इस्तिखारा करिया और जो बुजुर्ग मिल जाए अल्लाह के वास्ते उस बुजुर्ग के पास जाओ और जाकर उनसे मुरीद हो जाओ। मुरीद होने के बाद ये सोच लो कि जैसे ट्रेन होता है, ट्रेन का 18-20 डब्बा होता है, बोगी होती है, और अगर मालगाड़ी है तो मालगाड़ी में पराय 30-35 डब्बा और मात्र एकटा इंजिन। अपना बराक बेली ट्रेन होइले दुईटा इंजिन ना होइले बाकी सब डब्बा है, वो इंजिन जहां जाएगा डब्बा को खींच कर वहां लेकर जाएगा। मेरे भाइयों अमरा जदि पापी थकी, अमरा जदि पाबंदी हिसाब नमाज पढ़तम पारिना, अमरार नामे आमालेर भितरे यदि किच्छु आग खोर होय, यदि कुछ गड़बड़ी हो जाए, किसी अल्लाह के वली के साथ संपर्क होगा, किसी बुजुर्ग के साथ ताल्लुक होगा, किसी बुजुर्ग को हम अपना पीर बना लेंगे, अल्लाह की जात से यकीन है विश्वास है कि जब अल्लाह ताला अपने उस नेक बंदा को अपने वली को जब जन्नत में घर देगा, वो वली जब जन्नत में जाएगा तो अमरा इंशाल्लाह उसका दामन और कपड़ा पकड़ के इंशाल्लाह उसके साथ हम लोग भी जन्नत चले जाएंगे। इसलिए इदा दुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम, अल्लाह का जब जिक्र किया जाए, अल्लाह का जब नाम लिया जाए,
तो अल्लाह के वास्ते अपने दिल के अंदर असर पैदा करो। कितना असर होना चाहिए? हजरत मौलाना महबूब साहब ने एक हदीस टाइम पाठ कर सुन जानी ना पूरा हदीस नमाज और टाइम उसे बयान करते पर सुन की ना सात जन के अल्लाह ताला कयामतेर दिन अरशर तले जो साया जे दान करबा ए सात जनेर भितरे हदीसेर भितरे एक बारे लास्ट नंबर सात नंबर जे मानुष की जिक्र करा होइसे के रजुलुन ज़करल्लाहा फफाज़त ऐनाहु अल्लाह ताला उस आदमी को कयामत दिन अर्श का साया नसीब करेगा जो आदमी अल्लाह का जिक्र करता हो। रजुलुन ज़कर अल्लाह खालियन ओ एक शब्द आसे ज़कर अल्लाह खालियन तन्हाई में बैठकर इकला बैठकर निजर बारीर भीतरे अकेले अकेले बैठकर कोनो देखने वाला नहीं किसी को दिखाने के लिए नहीं मात्र अल्लाह को राजी करने के लिए और अपने दिल को बिल्कुल ध्यान लगाकर अल्लाह को हाजिर नाजिर समझकर जो अल्लाह का जिक्र करेगा और जिक्र करते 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 चुक से पानी पड़ना शुरू हो जाए आंख से आंसू गिरना शुरू हो जाए जो जवान ऐसा होगा जो मानुष ऐसा होगा जो मुसलमान इस प्रकार अल्लाह का जिक्र करेगा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फैसन के उस आदमी को कयामत के दिन अल्लाह ताला निजर अरशे तोले साया दान करेगा अपने अर्श के नीचे साया दान करेगा उन्हीं 100% जन्नती। हदीस में और भी आया कि जिस आदमी को जिक्र करते करते आंख से आंसू जाएगा आंख से चुक से पानी निकलेगा वो चुक कभी जहन्नम को दोजख को देखेगा नहीं यानी अल्लाह ताला उसको जन्नत में जगह देगा। इदा दुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम ऐसा जिक्र करो ऐसा जिक्र करो। शेखुल हिंद हजरत मौलाना महमूदुल हसन देवबंदी रहमतुल्ला अलैह दारुल देवबंदर प्रथम शागिर्द एक बारे फर्स्ट उनी स्टूडेंट आसला अंग्रेज ने उनको माल्टा के जेल में दे दिया काला पानी माल्टा के जेल में और उनार लोगे अमरर दादा पीर हजरत शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह असल अंग्रेज ने शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह को मारने का बहुत प्लान बनाया कि किसी तरह से ये बूढ़ा आदमी मर जाए और हम अमरर मुसीबत का शेष भी तो एक दिन क्या किया कि जिस रूम में शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह रहते थे शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह को जेल में जो रूम मिला था ए रूमेर भितरे एक खूब खतरनाक बड़ो एक सांप अंग्रेजों ने लाकर छोड़ दिया। उस रूम में एक बहुत बीष और जहर वाला कि जैसे ही कामड़ मारेगा लोगे लोगे मारा जाएगा इतना जहरीला और इतना खतरनाक सांप शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह के कमरे में लाकर छोड़ दिया। शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह ने अपने उस्ताद अपने टीचर शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि हुजूर ये देखिए सांप आ रहा है अंग्रेजों ने सांप आपके रूम में दे दिया कि सांप कामड़ मारेगा और आप मर जाएंगे। एफन अमरा किताब पढ़ता हूं हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह फैसन के हुसैन अहमद तुम्हें चिंता करियो ना तुम्हें देखते थाको अल्लाह हम लोगों को कैसे बचाता है। हमार भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों किताबे भितरे घटना का लिखा से कि जब सांप उस साइड में आना आरंभ किया रूम के तरफ में आना आरंभ किया शेखुल इस्लाम शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह ने बारे तस्बीह आरंभ कर दिया ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह बारे तस्बीह आरंभ कर दिया। सांप ने जब बारे तस्बीह को सुना
तो जैसे बीम बजाता है और बीम बजाने के टाइम में सांप नाचने लगता है, झूमता है, डांस करता है, मस्ती करता है, जब शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह 12 तस्बीह आरंभ किया, 12 तस्बीह आरंभ खुरा लोगे लगे, सांप भी 12 तस्बीह में वो भी मशगूल हो गया और वो ऐसा लग रहा था कि वो भी ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह वो सांप भी पढ़ रहा था। हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र शेष हुआ और सांप जहां से आया था उधर चला गया। अल्लाह का जिक्र करोगे अल्लाह दुनिया की मुसीबत से भी बचाएगा और आखिरत में अल्लाह जन्नत दान करेगा करेगा करेगा। इदा जिक्र अल्लाह वजिलत कुलूबुहु वइदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना। दुई नंबर अलामत मुसलमानेर दुई नंबर खूबी दुई नंबर पहचान के मुसलमान हसा हिसाबे वो मुसलमान है। 100% ईमान वाला मुसलमान के जोदी देखते 100 तो तुमरा देखो इदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना के जब उनके सामने कुरान की आयत को तिलावत किया जाए कुरानेर आयतेर तिलावत के पाठ पूरा होए ज़ादतहुम ईमाना उनका ईमान ताज़ा हो जाए। ईमानेर भितरे नूर पैदा हुई तो ईमानेर भितरे प्रकाश और लाइट पैदा हुई तो अमरा कुरान तिलावत करी ना और कोनो मानुष यदि कुरान तिलावत करे अमरा तिलावत होना राजी ना और कोनो सूरते यदि तिलावत अमरा होनी ते तिलावतेर भितरे की खोता गुला खोवा होइसे अमरा बुझत राजी ना ओ हिसाबे अमरार दिलेर भितरे ईमानटा बेशी होई ना ईमानेर भितरे नूर और रोशनी और प्रकाश नहीं आता है लाइट नहीं आता है। मेरे नौजवान साथियों कुरान की तिलावत करो कुरान शुद्ध पढ़ो कुरान को बुझार चेष्टा करो कुरान को समझने की कोशिश करो। जब आदमी कुरान पढ़ता है और कुरान पढ़कर समझता है तो उनर ईमान ता अल्लाह ताला 100% बिला शक को शुबा अल्लाह उसके ईमान में नूर पैदा कर देता है। एक जन गैर मुस्लिम बड़ो डॉक्टर मानुष उनकी कहानी मैं आप लोगों को बताऊं। एक मौलाना साहब एकन बिचारा जेलर भितरे आसे नाम लोइले अपनारा छीनबा आमी नाम लोइयर ना ताइन ओई कोताटा बयान करसोन के दिल्लीर भितरे राजीव गांधी कैंसर इंस्टीट्यूट कैंसर इलाज होता है उस हॉस्पिटल में एक जन मौलाना साहब का अपना कोई कुटुंब अपना कोई रिलेटिव रिश्तेदार बीमार था। मौलाना बीमारी को देखने के लिए हॉस्पिटल में गए। जब वहां गए तो वो हॉस्पिटल के डायरेक्टर डॉक्टर के के उपाध्याय एक जन मुसलमानेर नाम ना एक जन हिंदू नाम अपनारा कौन हर नाम हिंदू नाम डॉक्टर के उपाध्याय डॉक्टर साहब कोइला के मौलाना साहब अपने अपना जे पेशेंटर देखार पोरे प्लीज मात्र 5 मिनट अमार रूमो अपने आईबा। मौलाना साहब ने अपने पेशेंट को मरीज को देखा बीमार को और बादे डॉक्टर के उपाध्याय साहब ओए हॉस्पिटलेर डायरेक्टर असला उनके रूम में आए रूमो आवर पोरे कुरान संपर्के आमी खोता खोवा था असलम ओ खोता टा मनो रखिया ए घटना का अपना रहन बे। डॉक्टर के उपाध्याय साहब कोई सुन के मौलाना साहब अपने अमार रूमो आई सुन अपनार खसे जोदी टाइम आसे ते आमी कुराने करीमेर तिलावत अपनार सामने हुनाई कम कुरान की तिलावत अपने हुनात राजी असुन्नी आप कुरान सुनना चाहते हैं। मौलाना ने कहा कि सर आप क्या बात कह रहे हैं कुरान तो अमार प्रियो किताब कुरान की तिलावत कौन नहीं सुनेगा। डॉक्टर साहब खोइला के मौलाना साहब आप तिलावत जो सुनेंगे तो अब्दुल रहमान सुदैस की तिलावत सुनेंगे या शुरैम की तिलावत सुनेंगे। हरम शरीफेर दुई जन इमाम
ওই জামানাত সবটা কি বেশি কেরাত ক্যাসেটের ভিতরে মোবাইলের ভিতরে নেটের ভিতরে সবটা কি বেশি যে তেলাওয়াত চলে এই দুইজনের ইমাম এই দুইজন ইমামের তেলাওয়াত একটা সুদেশ আর একটা সুরেন তো এক হিন্দু ডাক্তার হসপিটাল কা বড়া ডাইরেক্টর আর ও কহ রহা হ্যায় কি আপ সুদেশ কি তেলাওয়াত সুনেঙ্গে ইয়া সুরেন কি তেলাওয়াত সুনেঙ্গে মৌলানা নে কহা কি ডাক্তার সাহাব দোনো জন বড় কারি সাহাব আর দোনো কারি সাহাব খুব সুন্দর আর শুদ্ধ কুরআন পাঠ করে আপ জিসকি তেলাওয়াত সুনায়েঙ্গে আমি তার তেলাওয়াতটা হুন ডাক্তার সাহাব নে কহা কি মৌলানা সাহাব আসল খুতাট হইলো কি আপনারা পরায় সুদেশ সাহেবের তেলাওয়াত কে পছন্দ করুন আপ লোক সুদেশ কি তেলাওয়াত কো পছন্দ করতে হ্যায় কিন্তু আমি সুরাইমের তেলাওয়াত কে পছন্দ করি মৌলানা নে কহা কি কারণ ক্যা হ্যায় তাইন কইলা কি সুদেশ সাহাব জব পড়তে হ্যায় বিলকুল শুদ্ধ পড়তে হ্যায় কিন্তু জব সুরাইম সাহাব তেলাওয়াত করতে হ্যায় তো ওলা বুঝা যায় কি এখন আল্লাহর তরফ তাকি ফরিশতা নতুন ওয়াহি লইয়া আইছে আর একবারে নতুন কোরআন পাঠ কোরআনে করিম তাইন পাঠ করতেছে হাসা সুরাইম সাহাব জো তেলাওয়াত করতে হ্যায় বহুত সুন্দর তেলাওয়াত করতে হ্যায় মৌলানা সাহাব নে কহা কি ডাক্তার সাহাব আপনি ক্যান্সার হসপিটালের একজন ডাইরেক্টর আপনি ধর্ম হিসাবে মুসলমান না হিন্দু ধর্মকে পালন করনে ওয়ালা আপনার দিলের ভিতরে অতটুক কোরআনের মোহাব্বত কি রকম আইছে নওজুবক সাথিও রাত দিন মোবাইল মে বিজি রহনে ওয়ালো রাত দিন মোবাইল মে গান ভিডিও দেখনে ওয়ালো এক হিন্দু বড়ে ডাক্তার কি বাত শুনো তাইন কইলা কে মৌলানা সাহাব আজকে তকি কোই এক বছর আগে আমি ইরান গেছিলাম আর ইরানও দুনিয়াত যে বড় বড় ডাক্তার বড় বড় ডাক্তারের একটা সেমিনার হইছে প্রোগ্রাম হইছে ওই প্রোগ্রামের ভিতরে একজন মুসলমান বহুত বড় ডাক্তার তাইন স্পিচ দিছন তাইন বয়ান করছন আর বয়ানের ভিতরে তাইন কইছন কে আমার হসপিটাল যে সময় পেশেন্ট আয় জব হামারে হসপিটাল মে কোই বিমার আদমি আতা হ্যায় তো মে উসকো মেডিসিন ভি দেতা হুঁ দরকার পড়নে সে ইঞ্জেকশন দেতা হুঁ দরকার পড়নে সে সালাইন চড়াতা হুঁ কিন্তু লোগে লোগে আমি গিলাস মে পানি লেকর আর আমি যে আমার ধার্মিক কিতাব কোরআনে করিম কোরআনে করিমের কো একটা আয়াত পাঠ করিয়া মে উসমে ছু মারতা হুঁ ফু মারতা হুঁ দম করতা হুঁ আর পেশেন্ট কো ও পানি ভি পিলাতা হুঁ মেডিসিন ভি দেতা হুঁ আর কোরআন কি তিলাওয়াত করকে আর পানি মে দম করকে পেশেন্ট কো পানি ভি পিলাতা হুঁ আচ্ছা ইহা মে এক বাত আপ লোগো কো বাতাউ থোড়া সা রুক কর আজকাল আলহামদুলিল্লাহ আপনার এলাকা তো আবো আসে কে কোনো মৌলানা আইলে আলিম আইলে ইমাম সাহেব আইলে আল্লাহর ওয়ালি বাড়ি আইলে তো খাস করকে আপনি বাড়িকে ছোট সেলে মে কো লে যা কর কে হুজুর থোড়া আপনি দম খরি দটকা হুজুর মাথার উপরে আপনি হাত দটকা আলহামদুলিল্লাহ আচ্ছি বাত হ্যায় হাদিস মে ভি আয়া আল্লাহ কে রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম নে ভি এইসা কিয়া ওই কো একদিন আগে আমি মুসলিম শরীফ ও হাদিসটা পড়াইছি তো হাদিস মে ভি আয়া কিন্তু আর এলাকা কোনো কোনো এলাকা ওলা হুনা যায় দেখা যায় কি স্কুল কলেজ মে পড়নে ওয়ালা ইউনিভার্সিটি মে পড়নে ওয়ালা ও মৌলানা সাহেব কো ইয়ে প্রশ্ন করতা হ্যায় কি হুজুর এ দম করলে কি তা লাভ হইব মেডিসিন খাইলে লাভ হইব মেডিসিন খাইলে হে সুস্থ হইব পানি দম করিয়া যদি উসকো খিলায়া যায় পিলায়া যায় ইয়া উসকে শরীর পর দম কিয়া যায় তো দম করনে সে ক্যা লাভ হোগা দম করনে সে কোই লাভ নহি হোগা হুদ্দা একটা আমল কোনো লাভ না ও নওজওয়ান এইসা কহতা হ্যায় একজন বুজুর্গ কে পাস এক মৌজুবক নে ইহি কহা কি হুজুর আপকে ঘর মে কোই বাচ্চা কো লেকর আতা হ্যায় কোই বিমার আদমি আ জাতা হ্যায় আপ পানি দম করকে পিনে দেতে হ্যায় কবি উসকে মাথা মে হাত রখ কর আর ফুক মার দেতে হ্যায় ইয়ে ফুক মারনে সে কুছ নহি হোগা পানি দম করনে সে কুছ নহি হোগা ওষুধ দেনা পড়েগা ওষুধ দেনা পড়েগা
जब उस बुजुर्ग को उसने ये कहा तो वो जो बुजुर्ग था उस नौजुबक को खूब बेसी गाली दिया, खूब बेसी राखोर सुन और खूब बेसी गाली दी सुन। वो नौजवान पढ़ा लिखा था, शिक्षित तो था, वो बेचारा आश्चर्य ताज्जुब करने लगा, चिंता में पड़ गया। अमी एकता एकता शुद्ध एकता छोटो होता कोई सी और एक कीरोकम बुजुर्ग हमारे गाली दी थी से अमर बुरा भला कोई थे से। जब बुजुर्ग ने गाली दिया तो उस नौजवान का चेहरा बिल्कुल लाल हो गया, गुस्सा में आया, राग आया। बहुत बेसी गाली देवार पोरे उस बुजुर्ग ने कहा कि बेटा ये बताओ, अमी जे तुम्हार को एकता गाली दीसी तुम्हार ऊपरे कोनो असर पड़से नहीं, एक टुक ध्यान दीबन तवज्जो के साथ। अमी जे तुम्हार को एकता गाली दीसी, माँ बहन की गाली दिया, तुम्हार ऊपरे कोनो असर पड़से नहीं। हे नौजुबक कोलो के हुजूर अपने की कोता कोई तिसन, मैं तो इतना राग में आया, इतना गुस्सा में आया, अमी एकता होता को इस्लाम एकता छोटू होता रूपरे नाराज होया, अपने उतो बेसी हमारे गाली दिसुन, अमार शरीर तो एक बारे राग से भर गया, और अमी जदि अपने जदि बड़ो थकता ना, अमी जदि बयसो बड़ो रहतम ते अपनारे छोड़ दीतम, आपको मैं पिटाई करता। मेरे भाइयों उस बुजुर्ग ने कहा, बहुत सुंदर जवाब दिया कि मेरे बेटे ये जो मैंने गाली दिया अमार खुता से, अमार मुफ्त की बारो से, अमार गंदा खुता गुला बारो से, अमार गंदा खुता हुनिया यदि तुम्हार ऊपरे असर पड़ते पारे, अमार अल्लाह कलाम यदि अमी पाठ करी और एक कलाम अल्लाह कलाम पाठ करिया अमी यदि फू मारी बा अमी यदि फानी भितरे दम करी तो क्या अल्लाह के कलाम से असर नहीं पड़ेगा? मेरी बात से असर पड़ सकता है, गंदा खोता सुनकर तुम राग में आ सकता है और तुम टेंशन में आ सकता है, तुम्हारे शरीर में गुस्सा आ सकता है, तो अल्लाह का कलाम पढ़कर कुरान करीम की तिलावत करके अगर फू मारेगा दम करेगा तो क्या अल्लाह के कलाम में तासीर नहीं होगा? निश्चय होगा। तो मैं कहां से कहां चला गया, मैं क्या कह रहा था आप लोगों को, वो डॉक्टर के उपाध्याय का घटना सुना रहा था। डॉक्टर साहब ने कहा कि मौलाना साहब वो जो मुस्लिम डॉक्टर ईरान में तनखोइला के खास कुरिया कुराने करीमेर भितरे एक ता सूरत आसे सूरतुल इंशिरा अलम नशरह लका सदरक ववदाना अनका विजरक अल्लदी अनका जहरक वरफाना लका जिक्रक, तीन बा चार लाइनर एक ता सूरत आसे। उस डॉक्टर ने कहा कि मेरे हॉस्पिटल में जब कोई पेशेंट आता है खास करके मैं ये सूरत पाठ करता हूं और पानी में दम करके उसको पिलाता हूं, अल्लाह का करम होता है कि मेडिसिन अपना काम करता है और पानी अपना काम करता है, अल्हम्दुलिल्लाह पेशेंट सुस्त होकर वो अपना बाड़ी जाता है। डॉक्टर के उपाध्याय साहब कोइला कि मौलाना साहब जिस दिन से मैंने ये स्पीच और ये बयान सुना, मैं दिल्ली लौट कर जब आया तो जामे मस्जिद के तरफ गया, वहां जाकर अमी एकता कुरान करीम लुईसी, कुरान मैंने खरीदा और उस कुरान को मैंने पढ़ना आरंभ किया। मौलाना साहब अमार रूमेर भितरे देख रही को एकता कुरान से, को एकता कुरान से मैंने कुरान को पूरा कुरान को पढ़ा, सूरह अलम नशरह लका सदरक को मुखस्तो याद किया, जबानी याद किया, और मेरे हॉस्पिटल में जब कोई डेंजर पेशेंट आता है, बहुत खतरनाक और डेंजर कोई बीमार आता है, मैं उसको मेडिसिन भी देता हूँ और कुरान करीम तिलावत करके पाठ करके पानी में दम करके उसको पिलाता हूँ। ऊपर वाले का कृपा और मेहरबानी होती है कि हमारे हॉस्पिटल से पराय पेशेंट सुस्त होकर अपना बाड़ी लौट कर जाता है। मेरे नौजवान साथियों, एक गैर मुस्लिम आदमी को कुरान समझने की इतनी फिक्र है, कुरान पढ़ने की इतनी फिक्र और इतना चिंता है, किंतु हमारे नौजवान हैं कि 24 घंटा में 16 घंटा 15 घंटा कभी कभी 18 घंटा मोबाइल चलाएगा, मोबाइल देखेगा, गान सुनेगा, ना जाने क्या क्या करेगा, किसी दिन 10 मिनट टाइम निकाल कर कम से कम मोबाइल से ही कुरान भी सुन लेगा, इसकी तौफीक नहीं मिलती।
وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا۔ قرآن کریم کی تلاوت کرو، قرآن کریم پڑھنے کی عادت ڈالو، قرآن کریم پڑھو گے اللہ جیون کے اندر سکھ شانتی پیدا کرے گا، اللہ اطمینان اور سکون کی زندگی دان کرے گا۔ قرآن کریم پاٹ کرو گے، قرآن کریم بھیترے بہت جنس گولا پاوا جائے۔ ایک نوجوبک اس نے قرآن کریم کو پاٹ کیا، قرآن کریم میں لکھا ہوا ہے، اللہ نے کہا ہے لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم، کہ امی ایکتا کتاب نازل کرسی، ایک کتابیں بترے تمرا شعبور ذکر آسے، اللہ نے تم سب لوگوں کی بات کو کتابیں بترے بیان کرسن۔ ہے نوجوبک، قرآن کریم کو پاٹ کیا، قرآن کریم بترے انہر نام ایسے نہ، انہی نام پیسے نہ، نیزر کونو ذکر پیسے نہ، نیزر کونو خطا پیسے نہ، تو دو رکعت نماز پڑھا اور دوی رکعت نماز پڑھار پورے دعا کرسو، اے اللہ اپنے تو خوئی سن، فیہ ذکرکم، قرآن کریمیر بیترے بوڑا منشور ذکر آسے، قرآن کریمیر بیترے نوجوبکر خطا آسے، بچر خطا آسے، میگولر خطا آسے، لیڈیس مہیلا پروش شبر خطا قرآن کریمیر بیترے آسے۔ او اللہ امار خطا گولا تو امی پائلم نہ، আমার কথাগুলা তো কোরআনে কারিমের ভিতরে আমি পাইছি না, আবার আরম্ভ নতে কি কোরআন পড়া আরম্ভ করছেন। কোরআনে কারিমের ভিতরে হযরত মূসা আলাইহিস সালামের নাম, ঈসা আলাইহিস সালাম, ইব্রাহিম আলাইহিস সালাম, বড় বড় উচ্চ উচ্চ দরজার আম্বিয়ায়ে কেরামের ওয়াকিয়াত আইছে। তাই আবার কইছেন কি, ও আল্লাহ আমার কথা তো কোরআনের ভিতরে আমি পাইলাম না, আমি তো আম্বিয়ার লাখান মানুষ নাই, নবীজির লাখান আমি মানুষ নাই, ইব্রাহিম আলাইহিস সালামের লাখান আমি মানুষ নাই, তে আমার কথা কোরআনের ভিতরে খানো আছে। আবার দুই রাকাত নামাজ পড়ছুন, তওবা পড়ছুন, আবার শুরু থেকে লাস্ট পর্যন্ত কোরআন পাঠ করছুন। দুই নম্বর কোরআন পাঠ করার সময় তাইন ফাইসন সামুদ বড় পাপি, ফিরাউন এক নম্বর পাপি, কারুন দুই নম্বর পাপি, হামান আর বড় পাপি, দুনিয়ার বড় বড় জালিমের নাম গুলা পাইছেন। আবার চিন্তা টেনশনের ভিতরে, হে আল্লাহ আপনি কইছেন ফিহি জিক্রুকুম, কে ও আমার বান্দা তোমার কথা আমি কোরআনে কারিমের ভিতরে বয়ান করছি, হে আল্লাহ আমার কথা তো আমি পাইলাম না। আপনার কোরআনের ভিতরে ফিরাউনের নাম আছে, ফিরাউনের ঘটনা আছে, কারুনের ঘটনা আছে, হামানের ঘটনা আছে, বড় বড় জালিম বাদশার ঘটনা আছে, আমার তো কোনো কথা আমি পাইলাম না। তাই তোবা করছেন, আবার কোরআনে করিম পড়া আরম্ভ করছেন। কোরআনে করিম পড়তে পড়তে সুরে তোবা দিয়া অনু করছেন, ওয়া আখারুনা তারাকু বিযুনুবিহিম খালাতু আমালান সালিহা ওয়া আখারা সাইয়্যা। এই আয়াতের উপরে যাওয়ার পরে তাই কইলা, ও আল্লাহ আমি আমার কথা আজকে পাইলিছি, ও আল্লাহ আজকে আমি আমার কথাটা পাইলিছি। এই আয়াতের ভিতরে আপনি কইছেন ওয়া আখারুনা তারাকু বিযুনুবিহিম খালাতু আমালান সালিহা ওয়া আখারা সাইয়্যা। ও আল্লাহ এই আয়াতের ভিতরে আপনি কইছেন যে কিছু মানুষ ওলা আছে, কিছু মানুষ ওলা আছে যে যার নামে আমালের ভিতরে কিছু নেকি আছে আর কিছু পাপের কাজ আছে, কিছু ভালো কাজ আছে আর কিছু বুরা কাজ আছে, খালাতু আমালান সালিহা ওয়া আখারা সাইয়্যা, নেকির কাম আর বুরাইর কাম দুইটা কাজ তার নামে আমালের ভিতরে আছে। কোনো কোনো সময় ও আপনি নেকি কো দেখতা হ্যায়, কোনো কোনো সময় আপনি গুনাহ কে পাপ কে কাম কো দেখতা হ্যায়, আর দেখার পরে দিলের ভিতরে আল্লাহ কা খৌফ আর ডর পয়দা হোতা হ্যায়, বাদ মে ও তওবা করতা হ্যায়, আল্লাহ কে সামনে হাত উঠাতা হ্যায়, ও আল্লাহ আমি পাপের কাজ করছি, বহুত বড় পাপি হইছি, এ আল্লাহ আমার এহসাস পয়দা হইছে, আজকে তাকি আমি আর পাপের কাজ করব না, এ আল্লাহ আমার সমস্ত পাপকে আপনি মাফ করিয়া দোক্কা। মেরা বান্দা জব গুনাহোঁ সে তওবা করতা হ্যায়, পাপ সে জব তওবা করতা হ্যায়, উনার নামে আমালের ভিতরে কুটি কুটি যদি পাপের কাজ থাকে, আল্লাহ কহতা হ্যায় কে আসাল্লাহু আন ইয়াতুবা আলাইহিম, আল্লাহ উনকি তওবা কো কবুল করকে আর উনকে গুনাহ কো মাফ কর দেতা হ্যায়। মেরে নওজওয়ান সাথিও, আমরা পরাজে মজলিসো আসি
ওই রকম মানুষ। আমরা তো ওই রকম, আমরা কোনো আল্লাহর ওলি নাই, কোনো বহুত বড় বুজুর্গ নাই। আমরা আলহামদুলিল্লাহ নামাজও পড়ি, কোরআনও তেলাওয়াত করি, আল্লাহ তৌফিক দে জিকিরও করি। আপনারা সবর কথা আমি কইয়া আলহামদুলিল্লাহ নেকির কাজগুলা করতেছেন, কিন্তু কবি কবি মিস্টেক ভি হো জাতা হ্যায়, নওজুবক হ্যায়, মোবাইল কুছ জিয়াদা হি চলা লেতা হ্যায়, গন্দা গন্দা ফোটো জিয়াদা হি দেখ লেতা হ্যায়। আবি ইয়ে জো সিজন আয়া, কবি টুর্নামেন্ট ভি করা লেগা, কবি রাত রাত ভর ক্রিকেট কা ম্যাচ করায়েগা, আর জো জিতেগা উসকো 50,000 মিলেগা, হারনে ওয়ালা পয়সা দেগা, জিতনে ওয়ালে কো পয়সা মিলেগা। মেরে ভাইয়ো, ইয়ে জুয়া হ্যায়, ইয়ে লটারি হ্যায়, নাজায়েজ হ্যায়, হারাম। اے اللہ ہمارا نوجوبک ابھی دیکھتے ہیں کہ قطر میں فیفا ہو رہا ہے، فٹ بال ورلڈ کپ ہو رہا ہے، ہمارا نوجوان، ہمارا بھی خون گرم ہوا، رکت تو گرم ہوا، ہم نے بھی فٹ بال کھیلنا، فٹ بال کا میچ اور فٹ بال کا ٹورنامنٹ کرانا آرمبھ کر دیا۔ نہ دین دیکھا، نہ دنیا دیکھا، نماز بھی گئی اور کچھ گیا، لیکن رات دن اے اللہ پورا ایک سپتاہ قرآن تلاوت کرتا پارسینا۔ اے اللہ ہمار طرف تکی بڑو پاپ ہوئی سے اے اللہ آپ معاف کر دیجئے۔ قرآن کریم کی اس آیتر بترے او آیتر بترے خاص اللہ کے واسطے اس آیت کو پڑھو، آیت کی تفسیر کو پڑھو، اپنے عالم علماء سے جا کر پوچھو، اور اس کے بعد اللہ سے توفیق مانگ کر کونو ایک دن مسجد میں تہجد کے ٹائم میں آؤ، باباڑیر بیترے چپکے چپکے دوئی رکعت تہجد، دوئی رکعت صلاۃ التوبہ کم سے کم پڑھ کر، اور اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگو، زندگی سمست پاپ کے اللہ معاف کرے گا۔ اذا تليت عليهم آياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون وعلى ربهم يتوكلون ٹائم ہو گیا 9:10 انا لله وانا وعلى ربهم يتوكلون اور اپنے رب کے اوپر بھروسہ کرتا ہے، اللہ کے اوپر بھروسہ کرتا ہے۔ نوجوان ساتھیو، آپ لوگ بزنس کرتے ہیں، دیما پور میں جا کر بزنس کرتے ہیں، میزورم میں جا کر بزنس کرتے ہیں، امی اروناچل کے زیرو میں گیا، پرائے 4,000 فٹ کے اوپر وہ ٹاؤن اور وہ شہر ہے، وہاں بھی جا کر میں نے دیکھا کہ آپ کے براک بیلی کے بہت لوگ الحمدللہ بزنس کرتے ہیں، وہاں جا کر بزنس کرتے ہیں۔ اچھی بات ہے، اچھی بات ہے، بزنس کرنا یہ نبی کی سنت ہے۔ کونو دن امرا بکا کوریا ختم نہ، کونو دن کسی کے سامنے ہاتھ پھیلا کر بھیک مانگ کر نہیں کھائے گا، بزنس کر کے کھائے گا۔ کنتو کونو کونو سمے اولا بوزا جائے کہ بہت نوجوان ایسے ہیں کہ اپنا بزنس کے اوپر بھروسہ کر لیتا ہے، اللہ کے اوپر کونو بھروسہ نہ ہے، اللہ اوپرے کونو توکل نہ ہے، کونو بھروسہ نہ ہے۔ ایک حدیث میں آیا کہ مسلمانوں، تمرا بترے جدی توکل صفت پیدا ہو، تمہارے دل میں اگر توکل کی صفت پیدا ہو جائے تو تم کو اللہ کہاں سے روزی دے گا تم سوچ نہیں سکتے۔ ایکتا پاکی تغدو خماسن، کہ وہ صبح کے ٹائم میں خالی پیٹ اپنے گھر سے نکل کر ٹاؤن جاتا ہے، اور شام کے ٹائم میں آتا ہے تو پیٹ بھر کر آتا ہے۔ توکل ہے اللہ کے اوپر، ایسے اگر توکل ہوگا اللہ تمہارا بھی پیٹ بھرے گا۔ مجھے ایک بات بہت ضروری کہنی ہے، اس لیے میں یہ بات جلدی ختم کر رہا ہوں۔ چار نمبر، تین ٹا علامت ہوئی لو اللہ ذکر ہوئی تو، نمبر دو قرآن کریم تلاوت ہوئی تو، اور نمبر تین اللہ اوپر توکل ہوئی تو۔ چار نمبر کام، نماز پڑھا ہوئی تو، نمازر پابندی ہوئی تو۔ امرا انشاءاللہ اج کے تک ہی نماز سڑتم نہ، مسجدوں گیا جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی پوری پوری کوشش کریں گے۔ اور پانچ نمبر کام ہے کہ جو اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کرے، اللہ کے راستے میں مال خرچ کرے۔ آج واز کا سبا ہے، اپنا رار علاقہ پرائے وازو چندہ ہوتا ہے،
कलेक्शन होता है, जानी ना आज के ओइबो की ना ओइबो, वाज में चाहे कलेक्शन करे या ना करे, चंदा का वाज हो या ना हो, मेरे भाइयों जहां भी वाज में जाओ अपनी हैसियत के हिसाब से 10, 20, 100, 50 अपने पॉकेट में लेकर जाओ और वहां जाकर बगैर कहे हुए, कहने की जरूरत नहीं, जब वाज से जाने लगो तो वहां देकर और वापस जाओ। अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करना, ये 5 अलामत है मुसलमानों की। मेरे नौजवान साथियों, अमी एक हदीस पाठ कर सलम असले समय तब ऐसी होगी से अमी खुद सलम के आमार आदत कमी 1 घंटा बेसी तक ही बेसी 1 घंटा 15 मिनट वास करी बेसी अमरा कोनो बुलबुली ना और निराली वास करने वाला ना अमरा सिक्को की हिसाबे 1 घंटा 1 पीरियड तक के वो हिसाबे 1 घंटा अमरा वास करी बेसी ना। किंतु अपनारा बोईसन माशाल्लाह एक हदीस अमी पाठ करसी ए जे वर्तमान केर जे हालत खाली हिंदुस्तानेर ना पूरा दुनियार जे हाल पूरा दुनियार जे हालत बुला चलते से हमरा तो हिंदुस्तानोर भीतरे आसी हमरा खाली ओ होता कोई के मौलाना साहब जब से बीजेपी सरकार आई है तो हमरा परेशानी तब ऐसी हुई है बिजनेसो पराय शेष। हाँ, कल के मदरसा ऊपरे हमला, आज के मस्जिदेर ऊपरे हमला, कल के सरकारी मदरसा बंद हो रहा इसे और आगामी कल के जानी ना प्राइवेट मदरसा गुला बंद होइबो निकिता। गोरुर मांसो खावार ऊपरे पाबंदी लगते से गाओ गोरुर नाम निया कत मुसलमान से लेके कतल हो रहा इसे जान से मार दिया गया, मॉब लिंचिंग कितनी जगह पर हुआ। मेरे नौजवान साथियों, यही बात को अपनी जहन में रखकर अमरा जो रात दिन ये कहते हैं कि देशेर हालत टा भालो ना, ए खोता टा निजोर दिलोर भीतरे रखिया, ए हदीसेर माने अपनारा गुजार चेष्टा करबेन। एक ता हदीस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई सुन, इन्नल्लाह अज्जा व जल्ला यकूल, अल्लाह कोईते से जे हदीसेर आगे एक होता आए कि अल्लाह कोईते से ए हदीस ता ओइलो हदीसे कुदसी, हदीसे कुदसी मतलब ओइलो के खुदा अल्लाह मुख अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो हदीसे कुदसी अल्लाह कोईते से की खुदा कोईते से अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना, ओ अमार बंदागोन, ए मेरे बंदो, अनल्लाह अमी अल्लाह, अमार सारा आर कोनो अल्लाह ना, इबादत मेरी होगी, दुनिया जो तो जिनिस के पैदा करा होइसे समस्त जिनिस के अमी पैदा करसी, अमार सारा आर कोनो अल्लाह ना। अमरा तो सबे जानी कि अल्लाह कोई जन, अल्लाह कोई जन, एक जन ना दुई जन आसे, दुई जन आसे ना, तो कोनो कोनो इलाकात अमी निजे देखसी ए जे दिसंबर और जनवरी मास आवार पूरे पूरे बांग्लादेश तक ही बा आर कोनो जगह तक ही भांडो पीर जो बेचारा न तो नमाज पढ़ता है न उसके अंदर इलिम है, वो आता है और जाहिल लोग उसके पास जाकर पीर बाबा अमार संतान ना, अपने अमार एकता संतान दो, पीर बाबा अमार बारित कोनो बिजनेस चोले ना, अपने अमार बिजनेस के चोलैया दें, आप मेरी बिजनेस को कारोबार को चला दीजिए। अगर कोई आदमी ऐसा कहता है तो गुजा गेलो कि उनार खासे अल्लाह एकता ना, अल्लाह एक तकी बेशी आसे, अल्लाह माफ करो। अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना मालिकुल मुल्क, ए जे देश, देशेर मालिक अमी, समस्त देशेर मालिक अमी, हे कोईते से अल्लाह, अमीना अल्लाह कोईते से समस्त देशे समस्त कंट्रीर मालिक अमी, मलिकुल मुलुक, ए दुनियार भीतरे जो तो बादशाह आसे, जो तो प्राइम मिनिस्टर, जो तो प्रेसिडेंट आसे, मंत्री मिनिस्टर आसे, सबर मालिक अमी, सबर बादशाह अमी अल्लाह कोईते से मलिकुल मुलुक। कुलूबुल मुलूक की बियदी, जो तो बादशाह आसे दुनिया, अमेरिका का बादशाह हो, ईरान का, इराक का, अफ्रीका का, रशिया का, चाइना का, जहां का भी प्रेसिडेंट पीएम हो, सबर दिलटा अमार हाथोर भीतरे,
সবর দিলটা আমার হাতের ভিতরে আমি যদি চাই তো উসকে দিল কো টাইট কর দেতে হ্যায় আর আমি যদি চাই তো উনার দিলের ভিতরে নরমি পয়দা হো যাবে কিসি কিসি টাইম মে আমেরিকা কা রাষ্ট্রপতি মুসলমান কে খিলাফ বোলনা আরম্ভ কর দেতা হ্যায় আর কিসি কিসি টাইম মে মুসলমান কে হক মে বোলনা আরম্ভ কর দেতা হ্যায় তো দিল আল্লাহ কে হাত মে হ্যায় দিল মে আল্লাহ টাইট দিল কো টাইট আর সখত করতা হ্যায় তো মুসলমানের বিরুদ্ধে বাত করতা হ্যায় জব দিল কো নরম কর দেতা হ্যায় তো ইসলাম আর মুসলমান কে বারে মে আচ্ছি বাত করতা হ্যায় কুলুবুল মুলুকি বিয়াদি ইন্নাল ইবাদ ইদা আতাউনি এখন মানুষ দুই তরর মানুষ এক নম্বর মানুষ আল্লাহ কি ইবাদত করনে ওয়ালা নামাজ পড়নে ওয়ালা তিলাওয়াত করনে ওয়ালা দান খায়রাত করনে ওয়ালা ওয়াজ কি বাত কো সুনকর ওয়াজের খুদার উপরে আমল করনে ওয়ালা আল্লাহ আল্লাহ কই সুন ইন্নাল ইবাদ ইদা আতাউনি মেরে বন্দে জব মেরি ইবাদত করতা হ্যায় মেরা বন্দা জব নামাজ রোজা কুরআন কি তিলাওয়াত করতা হ্যায় হাওয়ালতু কুলুব মুলুকিহিম আলাইহিম ওই দেশের যে বাদশাহ আছে দেশের যে মন্ত্রী মিনিস্টার আছে দেশের যে সিএম পিএম আর দেশের যে প্রাইম মিনিস্টার বা দেশের যে প্রেসিডেন্ট আছে উসকা দিল মুসলমানো কে লিয়ে নরম কর দেতা হুঁ জব বান্দা ইবাদত করতা হ্যায় সহি পথ পর চলতা হ্যায় তো আল্লাহ মন্ত্রী মিনিস্টার কে দিল কো নরম কর দেতা হ্যায় হাওয়ালতু কুলুব মুলুকিহিম আলাইহিম বিররহমতি ওয়াররাফা বাদশা কে দিল মে মন্ত্রী মিনিস্টার কে দিল মে আল্লাহ তাআলা নরমি পয়দা কর দেতা হ্যায় জিস টাইম মে এনআরসি কা মাসলা চল রাহা থা এনআরসি কা লিস্ট আনে ওয়ালা থা এনআরসি কা কাম চল রাহা থা পরায় আসামের ভিতরে জগহ জগহ মুসলমান খতম ফরসুন কুরআন খতম ইউনুস খতম পরায় মসজিদো মুসলমান গিয়া এ নামাজ ফরসুন নামাজের বিলকুল খুব বেশি পাবন্দি ফরসুন আল্লাহ নে মন্ত্রী মিনিস্টার ইহাঁ তক কে সুপ্রিম কোর্ট কে চিফ জাস্টিস কে দিল কো নরম কর দিয়া আর আলহামদুলিল্লাহ যতটুক আমরার গুমান আসিল উক্ত কি বেশি ভালো এনআরসি লিস্ট আইছে বড়িয়া লিস্ট আয়া আর উসকে বাদ কিয়া হোতা হ্যায় ওয়া ইন্নাল ইবাদ ইদা আসাউনি দুই নম্বর মেরে কুছ বন্দে এসে হ্যায় জো রাত দিন নাফরমানি করতা হ্যায় মৌত কা কোই ডর নাহি মরার পরে আল্লাহ কে সামনে পেশ কিয়া জায়েগা কিয়ামত কায়েম হোগা ময়দানে মাহশার হোগা কোনো ডর নাই কোনো ভয় নাই রাত দিন পাপ মে লিপ্ত হোতা হ্যায় সুদ খাতা হ্যায় মৌত খাতা হ্যায় জিনা করতা হ্যায় জুলম অত্যাচার করতা হ্যায় ইন্নাল ইবাদ ইদা আসাউনি হাওয়ালতু কুলুব মুলুকিহিম আলাইহিম বিসখতাতি ওয়ান নিকমতি জব বান্দা পাপ কা কাম করতা হ্যায় মুসলমান খাস করকে জব গুনাহ কা কাজ বেশি করতা হ্যায় আল্লাহ মন্ত্রী মিনিস্টার কে দিল কো টাইট কর দেতা হ্যায় মন্ত্রী মিনিস্টার কো নারাজ কর দেতা হ্যায় আর ফির নয়া কানুন নয়া নিয়ম আরম্ভ হো জাতা হ্যায় কে 71 কা বেস বনেগা না 51 কা বেস বনেগা বোলা সোলে নাইনি ও তো আগামী কালকে কয় তারিখ 12 তারিখ নাইনি মনো কয় আগামী কালকে সুপ্রিম কোর্টো এক কেসর হেয়ারিং আছে আ গয়া থা এনআরসি আ গয়া থা দিল কো আল্লাহ নে নরম কর দিয়া খুব বেশি বেশি আপ লোগো নে নামাজ পড়া আল্লাহ সে দুয়া কিয়া রো রো কর দুয়া কিয়া আল্লাহ নে মন্ত্রী মিনিস্টার চিফ জাস্টিস কে দিল কো নরম কর দিয়া কিন্তু জব এনআরসি কা লিস্ট নিকল গয়া তো আবার গুনাহের কাজ আরম্ভ হইছে আবার পাপের কাজ আরম্ভ হইছে আল্লাহ তাআলা নে ওই মন্ত্রী মিনিস্টার কো মুসল্লত কিয়া আর উসকে দিল কো টাইট কর দিয়া আবার সুপ্রিম কোর্ট মে মুকদ্দমা আরম্ভ হুয়া মেরে ভাইও বুজুর্গো আর দোস্তো আল্লাহ নে কাহা ফসামুহুম সু আল আযাব ও মন্ত্রী মিনিস্টার জব উসকা দিল টাইট হোতা হ্যায় জব মুসলমান পাপ কা কাম করতা হ্যায় আল্লাহ উসকা দিল টাইট করতা হ্যায় আর ও সখতি করেগা ও তুমকো শাস্তি দেগা ও তুমারে উপর জুলম করেগা ও তুমকো বাংলাদেশি কহেগা ও তুমারে মসজিদ পর পাবন্দি লাগায়েগা মাদরসে পর পাবন্দি লাগায়েগা ইস টাইম মে হামকো ক্যা করনা হ্যায় বিলকুল লাস্ট 2 মিনিট
अल्लाह ने कहा फला तशगलू अनफुसकुम बिद्दुआई अलल मुलूक, ऐ मुसलमानों जब मुसीबत का टाइम आ जाए, मदरसा पर पाबंदी, मस्जिद पर पाबंदी, अजान पर पाबंदी का लोग सोचने लगे, गोरू पर पाबंदी का लोग सोचने लगे, तो तुमरा मंत्री मिनिस्टर के लिए बद्दुआ मत करना। मंत्री मिनिस्टर को बद्दुआ देने से काम नहीं चलेगा। फला तशगलू अनफुसकुम बिद्दुआई अलल मुलूक, ऐ अल्लाह मोदी का हुकूमत शेष कर दो, ऐ अल्लाह हेमंत विश्व शर्मा का हुकूमत खत्म कर दो, ऐ अल्लाह उमुक मंत्री को शेष कर दो, ऐ अल्लाह उसका तहस नहस कर दो। खबरदार खबरदार, अल्लाह ने कहा, हदीस कुदसी में पढ़ रहा था, नबी जी की जबान से ये कहा गया कि फला तशगलू अनफुसकुम बिद्दुआई अलल मुलूक, तुमरा कोनो दिन मंत्री मिनिस्टर के लिए बद्दुआ मत करना। बद्दुआ कर ले कोनो लाभ होई तो ना, बल्कि तुमको क्या करना है, वलाकिनिशगलू अनफुसकुम बिज़िक्र वत्तज़र्रुई। हां तुम लोग दो काम करना, नंबर एक खूब बेसी बेसी अल्लाह को याद करना, खूब बेसी बेसी जिक्र करना, जिक्र करके दुआ करोगे अल्लाह दुआ को कबूल करेगा। नंबर एक जिक्र करियो बेसी बेसी, अल्लाह को बेसी बेसी याद करो, रास्ते में चल रहा अल्लाह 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 अल्लाह। बहुत नौजुबक को देखता हूँ, ताज्जुब होता है, उसके हाथ में वो आजकल जो डिजिटल तस्बीह होता है वो रख लिया है और वो दरूद शरीफ पढ़ता है, डेली के डेली 1000 दरूद वो पढ़ लेता है, मोबाइल में भी वो डिजिटल तस्बीह आ गया। रात दिन खाली हम गुनाह के काम में क्यों इस्तेमाल करें, डिजिटल तस्बीह को डाउनलोड कीजिए, मुनाजात मकबूल को डाउनलोड कीजिए, कुरान करीम को डाउनलोड कीजिए। दुकान में बैठकर मुनाजाते मकबूल पढ़ रहा है, हिस्ने हसीन पढ़ रहा है, दुरूद शरीफ पाठ कर रहा है, कुरान तिलावत कर रहा है, मोबाइल को भी तो नेकी के काम में यूज किया जा सकता है। वह तजर्रुई अल्लाह के सामने रो रो कर, अल्लाह के सामने चुप से पानी निकाल कर रो कर अल्लाह से दुआ करो, ऐ अल्लाह हमरा बड़ो मुसीबत आसी, ऐ अल्लाह ए देशर भितरे हमरा बुजुर्गान दीन और बड़ो कुर्बानी आसे, ऐ अल्लाह ए देशर अपने हिफाजत करो। किसी को बद्दुआ देने से काम नहीं चलेगा। मेरे नौजवान साथियों, अल्लाह के वास्ते होशियार हो जाओ, नींद से उठ जाओ, नेकी की तरफ आ जाओ, मस्जिद को आबाद करने वाले बनो। वाज के सभा में आए हो, जो बातें बयान की गई है ए समस्त खुता गुला उपरे अमरा अमल करा इंशाल्लाह चेष्टा करतम, अपना रा इंशाल्लाह चेष्टा करबा, अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना।